Good morning, children. Welcome to the psychology classroom. I hope you all are fine and everybody is fine at home. Children, as I always suggest you all to work very hard. As very few months are, and I can say very few days are left for your board examination. So prepare yourself according to the board student. Increase your study hours. Okay, so children, I am going to teach you about today the topic behavior therapy. This is a revision we are doing, and in terms of the revision, we are doing the revision of the chapter therapeutic approaches. In revision of the chapter therapeutic approaches, today I am going to teach you about the behavior therapy. If we studied about the behavior therapy, so first of all, children, behavior therapy is provided to the person who shows some kind of irrational behavior or maladaptive behavior. So basically, in order to treat the or in order to meet the maladaptive behavior into adaptive one, we use the method of behavior therapy, or we can, as a psychologist, we recommend them to go for the behavior therapy. So sometimes the behaviors become maladaptive and malfunctioning. The reason of this one is that a faulty learning may take place. Galat seekh lete hain hum log, a faulty behavior was learned, so which was creating a problem for the person, जिसकी वजह से पर्सन को प्रॉब्लम होती है. ओके, नाउ व्हाट आई एम गोइंग टू डिस्कस विद यू इज व्हाट इज बिहेवियर थेरेपी. आई ऑलरेडी टोल्ड टू यू, बिहेवियर थेरेपी इज ऑलवेज पर्पसफुल एंड गोल डायरेक्टेड. ठीक है, ये पर्पस के थ्रू ही हम लोग इसे थेरेपी को देते हैं, और ये गोल डायरेक्टेड होता है. ठीक है, वी फोकस ऑन दी problem of the client very specifically. Some of the things which we do here is antecedent operation and consequent operation. The two things which we do here is antecedent operation. Okay, antecedent ka matlab hota hai which is something happened in the past. Antecedent event means past event. Antecedent ऑपरेशन हम लोग करते हैं, और फिर उसके बाद हम लोग कॉन्सिक्वेंट ऑपरेशन करते हैं. ठीक है, कॉन्सिक्वेंट ऑपरेशन. ओके, कॉन्सिक्वेंट मीन्स अब उसकी रिजल्ट पे हम लोग फोकस करते हैं कि रिजल्ट सही आना चाहिए. एंटीसिडेंट मीन्स about the past events, and consequent means consequent operation which we do is we talk about the past things. In antecedent event we talk about the past event, we go for the past one. So children, we are discussing about the antecedent operation and the consequent operation. Antecedent operation means what happened in the past of the person, and accordingly, after knowing about the antecedent or the past event, we do the consequent operation. Antecedent and then is the consequent. These two things are here. Antecedent means knowing about the past event, and accordingly we work toward the consequent
what will be the result, what will be the output. There are some of the techniques which we used in the behavior therapy. So let us discuss about those techniques. The techniques are which are used in the behavior therapy, they are known to be as behavioral techniques. उन्हें behavioral techniques भी हम लोग कहते हैं, जिनमें सबसे पहले आता है positive reinforcement. पॉजिटिव reinforcement के बाद आता है नेगेटिव reinforcement. After this come the aversive conditioning. Then come the token economy. Okay. After this come the positive reinforcement, negative aversive conditioning, token economy, then systematic desensitization. Okay. Then come the principle of reciprocal inhibition. Then come the differential reinforcement. Okay, next come the last one is vicarious learning. So children, you can see these are some of the techniques which are come under the behavior therapy. If we count them 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 techniques were there which are discussed in terms of the behavior therapy. 8 techniques. So one by one we will discuss each of them. Basically behavior therapy हम लोग देते हैं in order to change the maladaptive behavior into adaptive one. Faulty learning को proper learning में convert करने के लिए. सबसे पहले इसमें आया पॉजिटिव रिइंफोर्समेंट. कभी कभी होता है, समटाइम इट हैपन, बाय गिविंग द पॉजिटिव रिइंफोर्समेंट अ चेंज केम इन द पर्सन. आई होप यू ऑल अंडरस्टैंड अबाउट द रिइंफोर्समेंट. व्हाट इज रिइंफोर्समेंट? रिइंफोर्समेंट ऑलवेज इंक्रीजेस द प्रोबेबिलिटी ऑफ द ऑकरेंस ऑफ अ डिजायर्ड रिस्पॉन्स. ये हमेशा डिजायर्ड रेस्पॉन्स की प्रोबेबिलिटी को इंक्रीज करता है. अगर हम किसी को रिइंफोर्समेंट देते हैं तो जो भी हमारा डिजायर्ड रेस्पॉन्स है वो पर्सन करता है. रिइंफोर्समेंट भी दो तरीके के होते हैं, पॉजिटिव और नेगेटिव. पॉजिटिव जो होते हैं वो बहुत ही प्लीजेंटफुल होते हैं और वो बहुत ही डिजायर्ड होते हैं. वो पर्सन बार बार उसको रिपीट करना चाहता है. पर जो नेगेटिव इन्फोर्समेंट होता है वो पेनफुल होता है और इसे पर्सन जो है अवॉइड करना चाहते हैं और एस्केप करना चाहते हैं.
पॉजिटिव इन्फोर्समेंट प्लीजिंगफुल होते हैं और उसे पर्सन बार बार रिपीट करना चाहता है, बट नेगेटिव जो होते हैं वो पेनफुल होते हैं और उन्हें पर्सन अवॉइड करना चाहता है, तो उसे अवॉइड करने के लिए भी पर्सन डिजायरफुल बिहेवियर करता है और प्लीजेंटफुल चीज़ों को गेन करने के लिए भी पर्सन उस चीज़ों को बार बार रिपीट करते हैं। ठीक है, एवर्सिव कंडीशन में वर्ड एवर्सिव दिया है, एवर्सिव का भी मतलब होता है नेगेटिव। स्टिमुलस जब आपने पढ़ा होगा, व्हेन यू हैव रेड इन द क्लास 11, यू रेड अबाउट दैट देयर टू टाइप ऑफ स्टिमुलस, एपिटेटिव एंड एवर्सिव। एपिटेटिव होता है और एक एवर्सिव होता है। एपिटेटिव वो होता है जो पॉजिटिव स्टिमुलस होता है, प्लीजेंट स्टिमुलस होता है, एंड एवर्सिव जो होता है वो नेगेटिव होता है। जैसे एपिटेटिव में क्या क्या चीजें आएंगी, मनी, प्रेज, ओके, फूड, ओके, ऑल दीज थिंग्स कम अंडर द एपिटेटिव स्टिमुलस। एवर्सिव में क्या है, एनी काइंड ऑफ पनिशमेंट, इलेक्ट्रिक शॉक, तो ये सारी चीजें एवर्सिव स्टिमुलस में आते हैं। ओके, तो इन टेक्निक्स का हम लोग यूज करते हैं किसी के भी बिहेवियर में मॉडिफाई लाने के लिए, जिनमें सबसे पहला है पॉजिटिव रिइंफोर्समेंट। कभी कभी अगर कोई पर्सन फॉल्टी लर्निंग कर रहा है तो उसके बिहेवियर को चेंज करने के लिए हम लोग पॉजिटिव रिइंफोर्समेंट का यूज कर सकते हैं। आई कैन एक्सप्लेन यू विद द हेल्प ऑफ एन एग्जाम्पल। लाइक एक चाइल्ड है एंड अ चाइल्ड इज नॉट ईटिंग हिज डिनर, या कुछ भी ऐसी चीज है जो हेल्दी फूड वो नहीं ईट कर रहा है, तो आप उसके साथ एक पॉजिटिव रिइंफोर्समेंट टेक्निक का यूज कर सकते हो। आप उसको बोल सकते हो कि अगर तुम ये अपनी डिनर को फिनिश करोगे तो आई विल गिव यू वन चॉकलेट और एनीथिंग विच यू वॉन्ट। तो आप पॉजिटिव रिइंफोर्समेंट का यूज कर रहे हो। देन इसके बाद आता है नेगेटिव रिइंफोर्समेंट। नेगेटिव रिइंफोर्समेंट सिमिलरली, जैसे पॉजिटिव रिइंफोर्समेंट हम लोग दिए, उसी तरह हम लोग उसके प्लेस में कुछ नेगेटिव रिइंफोर्समेंट भी दे सकते हैं, जिसको अवॉइड करने के लिए बच्चे जो है क्या करेंगे, वो उस बिहेवियर को, जो बिहेवियर उनका मैल अडेप्टिव है वो उसे नहीं करेंगे और अडेप्टिव बिहेवियर वो करेंगे। इफ द चाइल्ड इन द सेम केस, इफ द चाइल्ड इज नॉट टेकिंग द डिनर, तो आप नेगेटिव रिइंफोर्समेंट दे सकते हो कि ठीक है, आप अगर अपना डिनर फिनिश नहीं करोगे तो आई विल नॉट गिव यू एनी थिंग विच यू वॉन्ट, या फिर आई विल गिव चॉकलेट टू एनी अदर वन, मीन्स एनी थिंग विच द चाइल्ड वॉन्ट्स टू अवॉइड एन एस्केप, तो दैट बिकम अ नेगेटिव रिइंफोर्समेंट फॉर द चाइल्ड। ठीक है बच्चों, आपको समझ में आ रहा पॉजिटिव रिइंफोर्समेंट का रोल और नेगेटिव रिइंफोर्समेंट का रोल। आगे बढ़ते हैं, द थर्ड टेक्निक विच इज रिटन ओवर हियर इज एवर्सिव कंडीशनिंग। एवर्सिव कंडीशनिंग का भी मतलब यही है कि कुछ ये भी टेक्निक हम लोग यूज करते हैं अगर पर्सन को किसी भी तरह का कोई मैल अडेप्टिव बिहेवियर आ गया। लाइक ये टेक्निक इज फाउंड टू बी वेरी यूजफुल विद अ पर्सन हु इज सीन टू बी अल्कोहलिक। जो अल्कोहलिक होते हैं उनके साथ ये मेथड बहुत ही यूजफुल माना जाता है। ठीक है, लाइक फॉर एग्जांपल, इसमें करते क्या है, एवर्सिव कंडीशनिंग कराते हैं, यानी कंडीशनिंग बेसिकली कहने का मतलब है, कंडीशनिंग वर्ड आया, यानी इट इज बेसिकली अबाउट द लर्निंग की बात हो रही है। एंड एवर्सिव मीन नेगेटिव स्टिमुलस से कंडीशनिंग करा रहे हैं। तो जैसे जो पर्सन अल्कोहलिक होते हैं तो उसमें बेसिकली क्या करता है, उनको दे वर वेरी मच एक्सपोज टू द इलेक्ट्रिक शॉक। उनको क्या कहते हैं, द एक्सपेरिमेंट वॉज डैट, उनको कहते हैं कि यू हैव टू स्मेल अ अल्कोहल एंड देन दे विल गिव द इलेक्ट्रिक शॉक। बेसिकली सेटअप ये हुआ कि वो उनको बोला जाता है कि आपको अल्कोहल स्मेल करनी है और जैसे ही वो स्मेल करते हैं उसके बाद उन्हें इलेक्ट्रिक शॉक दिया जाता है, और कंटिन्यूस एक्सपोजर के बाद ऐसा, और कंटिन्यूस इस तरह से ट्रायल्स के बाद एक कंडीशनिंग बन जाती है, एंड फिर ये होता है कि दे डोंट लाइक द स्मेल ऑफ अल्कोहल एंड दे स्टार्ट अवॉइडिंग द अल्कोहल,
and they stop consuming it also, literally with the time. तो ये चीजें, these are the some techniques which found to be very beneficial for the maladaptive behavior. Positive reinforcement, negative reinforcement, aversive conditioning, and now come the token ectonomy. Token ectonomy भी इसी तरह का ही method है. Token ectonomy में अगर किसी person आपके ये desired behavior कर रहा है, maladaptive behavior से वो adaptive behavior कर रहा है, तो उसके लिए हम एक टोकन उसको प्रोवाइड करते हैं, टोकन देते हैं, ठीक है. और उस टोकन का वो यूज कैसे भी कर सकता है, किसी भी तरीके से कर सकता है, ठीक है. वो कुछ भी उससे परचेस कर सकता है या कुछ भी. जैसे फॉर एग्जांपल, अगर कोई बच्चा है जो अपना होमवर्क नहीं कर रहा, तो और इफ द पेरेंट से दैट व्हेन यू कंप्लीट योर होमवर्क आई विल गिव यू वन टोकन, एंड दैट टोकन कैन बी एक्सचेंज विद एनीथिंग, लाइक आई कैन मेक यू टू विजिट टू एनी शॉपिंग एरिया, एनी जू, यू कैन गो टू अ जू, यू कैन गो टू एनी रेस्टोरेंट, मीन्स एनी ऑफ योर फेवरेट प्लेस, और यू कैन परचेज एनीथिंग, यू कैन बाय अ टॉयज, चॉकलेट और एनीथिंग विच यू लाइक. सो ये होता है टोकन इकोनॉमी. वी प्रोवाइड अ टोकन और उसके बदले बच्चा कुछ भी ले सकता है या पर्सन कुछ भी डिमांड कर सकता है, एंड वी हैव टू फुलफिल इट. उससे भी मैल अडेप्टिव बिहेवियर उनका अडेप्टिव में होता है. नेक्स्ट, पॉजिटिव इन्फोर्समेंट हमने डिस्कस किया, नेगेटिव किया, एवर्सिव किया, टोकन किया. द नेक्स्ट वन इज सिस्टमैटिक डीसेंसिटाइजेशन. सिस्टमैटिक डीसेंसिटाइजेशन इज अ वेरी फेमस मैथड इन टर्म्स ऑफ द बिहेवियर थेरेपी. दिस इज अ मैथड विच इज ऑलमोस्ट यूज ऑन द साइकोलॉजिकल, इफ द एनी पर्सन इज सफरिंग फ्रॉम साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम, साइकोलॉजिकल इश्यूज, तो उनके साथ ये प्रॉब्लम जरूर होता है. सिस्टमैटिक डिसेंसिटाइजेशन, ये जो टेक्निक थी, इट इज गिवन बाय वॉल. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है जानने के लिए कि इट इज गिवन बाय वॉल. वॉल्फ ने इसे दिया था, ठीक है. और नाम से पता चल रहा है सिस्टमैटिक डिसेंसिटाइजेशन, यानी कोई भी चीज इसमें जो वो कर रहे हैं वो सिस्टमैटिकली, दे आर डूइंग इट सिस्टमैटिकली, एंड सिस्टमैटिकली दे आर डिसेंसिटाइजिंग वट एवर देयर सेंसिटिव एरिया इज, उसको वो क्या कर रहे हैं, डिसेंसिटाइज कर रहे हैं, ठीक है, लेस कर रहे हैं. तो दैट इज द सिस्टमैटिक डिसेंसिटाइजेशन. So children, we are studying about the systematic desensitization technique. Systematic desensitization technique is basically used to treat the phobias patient. Those who have the phobia of anything, of any particular thing, unke saath hum log we use to this technique for treating their irrational fears of any object, of any places, of any situation. जिनको भी किसी भी तरह का इरेशनल फियर है और इलॉजिकल फियर है किसी भी चीज का, उनके साथ हम ये टेक्निक्स का यूज करते हैं, ठीक है. सिस्टमैटिकली हम उनके जो सेंसिटिव एरिया है उसको डीसेंसिटाइज करते हैं, ओके. नाउ फोबिया की अगर हम लोग बात करें तो इट कैन बी ट्रीटेड बाय एनी ऑफ दी फोबिया. किसी भी तरह के फोबिया को इसको ट्रीट किया जा सकता है. लाइक इसमें बेसिकली व्हाट दे विल डू, इसमें करते क्या है, सो दे बेसिकली मेक अ हायरार्की, एक हायरार्की बनाते हैं फ्रॉम द लिस्ट एंजाइटी प्रोवोकिंग सिचुएशन टू द हाई एंजाइटी प्रोवोकिंग सिचुएशन. सबसे कम से ऊपर में जाते हैं, एंड दे डू इट थ्रू द इमेजिनेशन एंड अकम्पनीड बाय द रिलैक्सेशन ट्रेनिंग. मीन्स इमेजिनेशन के साथ साथ, रिलैक्सेशन ट्रेनिंग के साथ साथ, उनके जो सेंसिटिव एरिया है उनको डिसेंसिटाइज करना. Now, if I completely explain you what they will do, so what they will do, they bring the patient into the clinic and they make them first of all relax, feel stress-free, उनको करते हैं और पूरी तरह से उनसे rapport establish करके उनको make them comfortable. Now, after that, they ask them, what are the things you feel that you have a fear, you have an anxiety. आपको क्या लगता है कौन कौन सी ऐसी चीज है जिससे आपको फियर हो रहा है या आपको जिनसे एंजाइटी हो रही है, ठीक है. तो फिर वो बताते हैं, उनको साइकोलॉजिस्ट वन बाय वन रिपोर्टेड डाउन करते हैं, लिखते जाते हैं, और फिर वो उसकी हायरार्की बना लेते हैं.
ये उनसे पूछ लेते हैं कि किससे आपको सबसे कम डर लगता है, फिर उससे ज्यादा, फिर ऐसे उनकी एक हायरार्की बन जाती है और फिर धीरे धीरे वो उस सारे एंजाइटी सिचुएशन से पेशेंट्स को एक्सपोज कराते हैं। बट वो एक्सपोजर सामने से नहीं होता, वो एक्सपोजर इमेजिनेशन के थ्रू होता है। जो भी उनका एक्सपोजर होता है वो इमेजिनेशन के थ्रू होता है, सामने से कुछ भी नहीं होता। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है जानने वाली। और फिर स्लो, जैसे फॉर एग्जाम्पल, एक एग्जाम्पल अगर हम लें इसे समझने के लिए, जैसे अगर किसी को फियर है पब्लिक स्पीकिंग का, इफ एनीवन हैज द फियर ऑफ पब्लिक स्पीकिंग, ठीक है, बोल नहीं पाते हैं, तो उनके लिए क्या किया जाता है, एक सेटअप किया जाता है दैट यू हैव टू इमेजिन दैट यू आर स्पीकिंग इन फ्रंट ऑफ टू पीपल। तो ये लिस्ट एंजाइटी से हम लोग हाई में जा रहे हैं। तो हम लोग बोलते हैं कि आपको इमेजिन करना है कि आप दो लोगों के सामने बोल रहे हैं, फिर उसके बाद उनको इमेजिन कराते हैं नाउ देयर आर 10 पीपल्स, नाउ देयर आर 30 पीपल्स, नाउ देयर आर 60 पीपल्स, नाउ देयर आर 100 पीपल। तो एक टाइम आता है कि पेशेंट को फील रिलैक्स और पेशेंट की जो फियर है वो दैट वॉज समवेयर अंडर कंट्रोल। सो दिस टेक्निक इज फाउंड टू बी वेरी यूजफुल विद द फोबिक पेशेंट्स। द नेक्स्ट वन कम द डिफरेंशियल रिइंफोर्समेंट। डिफरेंशियल रिइंफोर्समेंट मतलब क्या होता है कि हम लोग दो रिइंफोर्समेंट एक साथ देते हैं, लाइक पॉजिटिव और नेगेटिव साथ में देना, तो दैट कम अंडर द डिफरेंशियल रिइंफोर्समेंट। Vicarious learning is made up of the something with the word observation learning. Observation learning से बना हुआ है, जैसे sometimes we learn by observing other, हम लोग दूसरे को देख के सीखते हैं। पर इसमें क्या करते हैं, अगर आप दूसरों को देख के कुछ सीख रहे हो तो आपको उसके लिए रिवॉर्ड भी मिलता है, तो that is a vicarious learning। तो ये भी method, this method is also found to be very useful in this method is also found to be very useful in any kind of the like psychological problem or in any kind of maladaptive behavior है, malfunctioning behavior है या faulty learning है, तो हम लोग एक role model बन सकते हैं या किसी और को एक role model की तरह बना के हम उनको बोल सकते हैं कि ये आपके role model है and now you have to observe that and you have to behave them and when you start behaving like them you will get a reward for it, aapko uske liye reward bhi milega। to person ke behavior mein change aata hai, slowly and slowly person ke behavior mein change aata hai and it has been seen। so children ye bhi bahut hi acha method hai learning ka, aur agar maladaptive learning ko hame adaptive mein change karna hai तो दिस मेथड इज ऑल्सो फाउंड टू बी वेरी बेनिफिशियल। इसके बाद सबसे लास्ट में है प्रिंसिपल ऑफ रेसिप्रोकल इनहिबिशन। रेसिप्रोकल इनहिबिशन में जस्ट अपोजिट सिचुएशन हम लोग रखते हैं, टोटली डिफरेंट सिचुएशन रखते हैं पेशेंट के सामने और उसको अडैप्टिव बिहेवियर को, maladaptive बिहेवियर को या faulty लर्निंग को adaptive करने की पूरी कोशिश की जाती है। सो चिल्ड्रेन, आई होप यू ऑल आर अंडरस्टैंडिंग अबाउट दीज टेक्निक्स ऑफ द बिहेवियर थेरेपी एंड वी हैव डिस्कस अबाउट द पॉजिटिव इन्फोर्समेंट, वी हैव डिस्कस अबाउट द नेगेटिव एवर्सिव कंडीशनिंग, टोकन इकोनॉमी, सिस्टमैटिक डिसेंसिटाइजेशन, प्रिंसिपल ऑफ रेसिप्रोकल इनहिबिशन, विकैरियस लर्निंग, डिफरेंशियल रिइंफोर्समेंट। ओके, डिफरेंशियल रिइंफोर्समेंट का मैं आप सभी को एक एग्जाम्पल देना चाहूंगी। जस्ट लाइक आप समझो विद एग्जाम्पल, एक बच्चा है, अ चाइल्ड वॉज देयर एंड द पेरेंट्स वॉन्ट देम to go with them, means basically the parents are going in a party and they want the child to go with them, but the child was not agree to go with the parents, child agree nahi hai ki usko apne parents ke sath jane ke liye, so in that case in order to make him go with them
the parents can use the technique of differential reinforcement. Okay, now what they will do in such condition? First of all, they made them means positive and negative reinforcement they will give at the same time. Well, so what they will set to the child, they can set to the child that when you go with me, you will get so many chocolates and toffees there. Okay, or also there are so many children and whom you can play with it. And at the same time, also parent is saying, but if you stay here, there are so many maybe any stranger person came and that person will quote you. So parents is giving both the reinforcement at the same time. So child want that positive stimulus and want to avoid the negative stimulus. So the child was very much angry for going along with their parents. So children, I hope how these techniques are found to be very useful in changing the maladaptive behavior into adaptive one, faulty behavior into a good learning, and malfunctioning behavior into a good functioning behavior. So I just hope that this topic is very much clear to you all, and prepare your notes accordingly. Write down the examples of each and every one. Like for every techniques, you have to write down about everything, positive, negative, सभी के लिए आप एक एक examples भी note down करोगे, because these are the things which are found on the basis of case study में ऐसे ही आपसे questions पूछे जाएंगे. Like for example, one case I want to discuss with you, like Rishabh is a very good boy and he wants to be a part of his or her peer group. He wants to go out and have dinner or have some parties with his friends, but his company was that the most of his friends were doing smoking and they also want Rishabh to do the smoking, but Rishabh cultures and values were not allowing him to do so. But due to under the peer pressure, the Rishabh start doing smoking. So which technique is found to be very useful for the Rishabh to remove this ill behavior or malfunctioning behavior of the behavior therapy? So your answer should be aversive conditioning. Aversive conditioning you will provide to the person, which make their faulty learning, which make Rishabh faulty learning into a good learning, Rishabh maladaptive behavior into an adaptive one. So children, basically the understanding of the concepts are very important for you all. आपके कंसेप्ट्स की अंडरस्टैंडिंग होना आपके लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, तभी आप जो केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चंस होंगे आप उनको क्रैक कर पाओगे, उनको समझ पाओगे, अदरवाइज यू विल फेस अ लॉट ऑफ प्रॉब्लम. नाउ द टॉपिक इज ओवर. नाउ इफ यू फाइंड एनी डाउट रिगार्डिंग द टॉपिक, यू विल आस्क इन द क्लासरूम, एंड आई ऑलवेज सजेस्ट यू ऑल प्लीज वॉच द वीडियो as it is important for you. Take out some time for the studies also, and it is a high time children now for you all ki aap studies pe focus kare aur koi bhi questions ya koi bhi topic jo aapko nahi samajh mein aaya ho, whether I talk about differential reinforcement, whether I talk about vicarious learning, positive reinforcement, negative, aversive conditioning, token economy, systematic desensitization, principle of reciprocal inhibition,
you will definitely ask in the classroom. Solve more and more sample paper. See which type of questions were asked from this topic. Okay? So, thank you for carefully observing this one. Thank you so much.